सब बढ़िया होंगे। मैं नासिक महाराष्ट्र में हूँ और जिस बेस किचन में हूँ वो है मेरा यहाँ पे मंचीज़ का, जो कि हमारे नासिक का प्रीमियम बर्गर ब्रांड है, और हमारे एम्ब्रोसिया का जो कि हमारा क्लाउड किचन बेस्ड है हमारा, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली हम लोग वर्ल्ड कुजिन सर्व करते हैं। और इवन अगर आप वीडियोस को फॉलो कर रहे होंगे ना, आप लोग देखा होगा ढेर सारे ट्रायल हमारे किसके, हमारे एम्ब्रोसिया के लिए चल रहे हैं, जिसका कि नियर फ्यूचर में हम लोग प्रॉपर एक रेस्टोरेंट सेटअप करने वाले हैं, फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट, ठीक है, इसका वर्ल्ड कुजिन का। इवन अभी भी आप चाहें तो नासिक में जो फूड ट्राई कर सकते हैं एम्ब्रोसिया के आउटलेट पे, एम्ब्रोसिया के जो क्लाउड किचन पे, या फिर हमारे मंचीज़ के आउटलेट पे, वहाँ पे आपको बर्गर के प्रीमियम जो क्वालिटी बर्गर आपको मिल जाएंगे।